नमस्कार दोस्तों, साहित्य मंच में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों के समक्ष प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाने वाले कवि सुमित्रानंदन पंत की एक बहुत ही सुंदर सी कविता ग्रामश्री लेकर आया हूँ। यह कविता गांव की सुंदरता को दर्शाती है। वहाँ होने वाले फसलों पर जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो उस रोशनी के कारण जो सुनहली सी चादर उस फसल पर बिछ जाती है, उसकी सुंदरता को व्यक्त करती है। साथ ही यह कविता यह भी बताती है कि किस तरह तितलियाँ एक फूल से दूसरे फूल पर मंडराती रहती हैं। जब खेतों में जाकर आप हरे हरे मटर, बैंगन, नींबुओं को देखते हैं तो आपके मन के अंदर किस तरह का उत्साह उत्पन्न होता है, इसका वर्णन यह कविता बखूबी करती है। तो चलिए इस कविता को सुनकर हम भी उस आनंद को महसूस करें जो कवि इस कविता को लिखते समय करते हैं। फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली, लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली। तिनकों के हरे हरे तन पर हील हरित रुधिर है रहा झलक, श्यामल भूतल पर झुका हुआ नभ का चीर निर्मल नील फलक। रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गए हूँ मैं बाली, अरहर सनई की सोने की किंकनियां हैं शोभाशाली। उड़ती भीनी तैलाक्त गंध फूली सरसों पीली पीली, लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली तीसी नीली। रंग रंग के फूलों में रिलमिल हंस रही सखियां मटर खड़ी, मखमली पेटियों सी लटकी छीमियां छिपाए बीज लड़ी। फिरती है रंग रंग की तितली रंग रंग के फूलों पर सुंदर, फूले फिरते हैं फूल स्वयं उड़ उड़ वृंतों से वृंतों पर। अब रजत स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्र तरु की डाली, झर रहे डाक पीपल के दल हो उठी कोकिला मतवाली। महके कटहल मुकलित जामुन जंगल में झरबेरी झूली, फूले आड़ू नींबू दाड़िम आलू गोभी बैगन मूली। पीले मीठे अमरूदों में अब लाल लाल चित्तियां पड़ी, पक गए सुनहले मधुर बेर अवली से तरु की डाल जड़ी। लह लह पालक मह मह धनिया लौकी और सेम फली फैली, मखमली टमाटर हुए लाल मिर्चों की बड़ी हरी थैली। गंजी को मार गया पाला अरहर के फूलों को झुलसा, हाका करती दिन भर बंदर अब मालिन की लड़की तुलसा। बालाएं गजरा काट काट कुछ कह गुपचुप हंसती किनकिन, चांदी की सी घंटियां तरल बजती रहती रह रह खिनखिन। छाया तप के हिलकोरों में चौड़ी हरितिमा लहराती, ईखों के खेतों पर सुफेद कांसों की झंडी फहराती। ऊंची अरहर में लूका छिपी खेलती युवतियां मदमाती, चुंबन पा प्रेमी युवकों के श्रम से श्लथ जीवन बहलाती। बगिया के छोटे पेड़ों पर सुंदर लगते छोटे छाजन, सुंदर गेहूं की बालों पर मोती के दानों से हिमकन। प्रातः ओझल हो जाता जग भू पर आता ज्यों उतर गगन, सुंदर लगते फिर कोहरे से उठते से खेत बाग गृहवन। बालू के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती, सुंदर लगती सरपत छाई तट पर तरबूजों की खेती। अंगुली की कंघी से बगुले कलगी संवारते हैं कोई, तिरते जल में सुरखाब पुलिन पर मगरौठी रहती सोई। डुबकियां लगाते सामुद्रिक धोती पीली चोचे धोबिन, उड़ अबालील टिहरी बया चाहा चुगते करदम कृवित्रिन।
नीले नभ में पीलों के दल, आतप में धीरे मंडराते, रह रह काले भूरे सफेद, पंखों में रंग आते जाते। लटके तरुओं पर विहग नीड़, वंचर लड़कों को हुए ज्ञात, रेखा छविल विरल टहनियों की, ठूठे तरुओं के नग्न गात। आंगन में दौड़ रहे पत्ते, घूमती भंवर सी शिशिरवात, बदली छटने पर लगती प्रिय, ऋतुमती धरित्री सद्य स्नात। हसमुख हरियाली हिम आतप, सुख से अलसाए से सोए, भीगी अधियाली में निशि की, तारक स्वप्नों में से खोए। मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम, जिस पर नीलम नभ आच्छादन, निरुपम हिमांत में स्निग्ध शांत, निज शोभा से हरता जन्मन। तो दोस्तों, आज की यह प्रस्तुति आप लोगों को कैसी लगी, हमें अपने विचार कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही इस प्रस्तुति को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।